प्यारे दर्शकों, जिंदगी दुख सुख का नाम आ, प्यार मुहब्बत ते अपना हर बंदे का एक जिंदगी दे जीण दा ढंग आ। कदे खुशियां, कदे गमियां, कदे उतराई ते कदे चढ़ाई। मैनूं लगदा हर मनुख दे जिंदगी दे विच इह रिश्ते या फिर इह दिन ते रात निभदी रहनी आ, निभदी आई आ। पर जिंदगी दे विच कई मनुख ऐसे ने कि इन्हां चीज़ां नूं बड़ा इह सौखे ढंग नाल जी लैंदे ने, वो इन्हां चीज़ों नूं बाली वड्डी तवज्जो नहीं दिंदे। उहदी बहुत ही वडमुल्ली जे मैं एग्जाम्पल देवां जां उदाहरण की गल करिए, वह है जनमेजा सिंह जौहल। क्योंकि मैं जनमेजा होरां नूं कई सालों तो जानता, बड़े नेड़े तो भी जानता हाँ। सो अज की मुलाकात का विषय यही है कि जिंदगी दे विच दुख सुख हरेक दे पल्ले आउणे ही आ, ते जिंदगी दा दस्तूर आ। पर दुख सुख नूं किवें संभालना, किवें जिंदगी की मंजिल वल किवें नेपरे चाढ़ना आ, वो आपां नूं शायद अज इस इंटरव्यू के अंत तक शायद कुछ आपां नूं दिशा मिले। मुलाकात करते हैं जी जनमेजा सिंह जौहल नाल। जौहल साहब, तुहाडा बहुत बहुत स्वागत। बहुत धन्यवाद जनमेजा सर। देखो, जिंदगी दे विच इंसान नूं हर वेले सुख मिलना या हर वेले दुख मिलना शायद ये चंबे वाली गल। परमात्मा ने दस्तूर बनाया आ कि जे गर्मी की रुत्त आ तो गांह सियाल भी आनी है। सो तुसी पर हर चीज़ नूं एक बड़े ठंडे सहजे नाल मानदे हो, पर मैनू ये लगता बहुते मनुख, जे मैं गल करा 90% लोगों की गल करा, वह सियाला नूं ठंड बाली महसूस करते आ, गर्मी च बाली गर्मी या मुड़के च जाते आ। पर तुसी हर चीज़ नूं सहजता नाल लिता है। सो ये जज्बा कित्थों परमात्मा ने थोड़े दिता, दस्तूर ये किवें बने? एक्चुअली ये जिहड़ा हैगा आ, समझो कि जिहड़ी शक्ति आ, ये परमात्मा की ही शक्ति आ। मनुख की कोई शक्ति नहीं होंगी। मनुख तो सिर्फ ने तो सिर्फ परमात्मा नूं समझना हुंदा वी उह की चाहुंदा, उह तुहानूं की दे रहा ते की लै रहा। ते जे तुसीं उहदे ते क्वेश्चन करोगे जां तुसीं कहोगे भी मैनूं आ चाहिदा जां मैनूं आ नहीं चाहिदा, ਤਾਂ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਜਾਂ ਕੁਦਰਤ ਦੇ ਅਗੇਂਸਟ ਜਾ ਰਹੇ। ਮਤਲਬ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਜੋ ਕੁਛ ਮੈਨੂੰ ਮਿਲ ਰਿਹਾ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਦੁੱਖ ਹੈ ਚਾਹੇ ਸੁੱਖ ਹੈ, ਉਹ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੀ ਜਾਂ ਕੁਦਰਤ ਦੀ ਦੇਣ ਹੈ। ਪਰਮਾਤਮਾ ਨਾਲੋਂ ਵੀ ਕੁਦਰਤ, ਮੈਂ ਸ਼ਬਦ ਜਿਹੜਾ ਵਰਤ ਕੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਰਾਜੀ ਹਾਂ, ਵੀ ਉਹਦੀ ਦੇਣ ਹੈ। ਔਰ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਉਹਦੀ ਦੇਣ ਹੈ, ਉਸ ਦੇਣ ਨੂੰ ਕਬੂਲਣਾ ਮੇਰਾ ਫਰਜ਼ ਬਣਦਾ। ਅਤੇ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਵੀ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਇੰਟਰਫੀਰੈਂਸ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਉਸ ਵੇਲੇ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਖੜੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ। ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਮਤਲਬ ਕੁਦਰਤ ਨੂੰ ਇਹ ਸੱਚ ਮੰਨ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ, ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ 'ਚ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਨਹੀਂ। ਔਰ ਕੁਦਰਤ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਤਿਆਰ ਕਰਦੀ ਆ। ਇੱਕ ਹੋਰ ਕਮਾਲ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਕੁਦਰਤ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਸਮੇਂ ਲਈ ਹਮੇਸ਼ਾ ਤਿਆਰ ਕਰਦੀ ਆ। ਤੁਸੀਂ ਸਿਰਫ ਉਸ ਨੂੰ ਸਮਝਣਾ ਕਿ ਕੋਈ ਤਿਆਰੀ ਚੱਲ ਰਹੀ ਆ, ਔਰ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਜਿਹੜੀ ਆ ਅਚਾਨਕ ਨਹੀਂ ਵਾਪਰ। ਪਹਿਲੇ ਦਰਸ਼ਕੋ, ਜੌਹਲ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਬੜੀ ਗੱਲ ਕਹੀ ਹੈ ਵਧੀਆ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸੁਚੇਤ ਰਹਿਣਾ ਅਤੇ ਸਮਝਣਾ ਆ, ਇਹ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਆ। ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਕਿ ਪਿਛਲੇ 1.5 ਸਾਲ ਤੋਂ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਕਰੋਨੇ ਦੀ ਬਿਮਾਰੀ ਨੇ ਹਰ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਲੇ ਦੁਆਲੇ ਜਗੜਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਚਾਹੇ ਵਪਾਰ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ, ਚਾਹੇ ਪਰਿਵਾਰ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ, ਹਰ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਨਾ ਕਿਸੇ ਤਰੀਕੇ ਦਾ ਘਾਟਾ ਪਿਆ। ਜਨਮੇਜਾ ਸਿੰਘ ਜੌਹਲ ਹੋਣ ਨੂੰ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਪਿਆਰ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਜਿਹੜੇ ਜਨਮੇਜਾ ਸਿੰਘ ਜੌਹਲ ਦੇ ਨੇੜੇ ਨੇ ਜਾਂ ਜਿਹੜੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਕਿਤਾਬਾਂ ਬਾਰੇ ਚੰਗੀ ਰੁਚੀ ਰੱਖਦੇ ਨੇ ਜਾਂ ਜਨਮੇਜਾ ਸਿੰਘ ਜੌਹਲ ਦੀ ਪਰਸਨੈਲਿਟੀ ਅਤੇ ਜਾਂ ਵਿਅਕਤੀਤਵ ਦੀ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਪਛਾਣ ਰੱਖਦੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਖਬਰ ਮਿਲ ਗਈ ਹੋਣੀ ਹੈ ਕਿ ਜਨਮੇਜਾ ਸਿੰਘ ਜੌਹਲ ਦੀ ਸੁਪਤਨੀ ਨਰਿੰਦਰ ਕੌਰ ਜੀ ਦਾ ਪਿੱਛੇ ਜੇ ਕਰੋਨਾ ਦੇ ਕਾਰਨ ਦੇਹਾਂਤ ਹੋ ਗਿਆ, ਅਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਨਮੇਜਾ ਹੋਰਾਂ ਨੇ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਤੇ ਰੋਕ ਨਹੀਂ ਲਾਈ, ਪਰ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨੂੰ ਜੀਣ ਦਾ ਢੰਗ ਕਿਸ ਢੰਗ ਨਾਲ ਜੀਆ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਇੱਕ ਇਗਜ਼ਾਮਪਲ ਦੇ ਰਿਹਾ ਕਿ ਆਮ ਤੌਰ 'ਤੇ ਬੰਦਾ ਆਪਣੇ ਹੌਸਲੇ ਛੱਡ ਜਾਂਦਾ। ਠੀਕ ਹੈ, ਜਿਸ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਪਿਆਰ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਤੁਸੀਂ ਉਸ ਬੰਦੇ ਨਾਲ ਕੱਢੀ ਆ, ਪਰ ਜਦੋਂ ਉਹ ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਥੀ ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਵਿਛੜ ਜਾਂਦਾ ਆ, ਸ਼ਾਇਦ ਇਨਸਾਨ ਦਾ ਮਨ ਟੁੱਟ ਜਾਂਦਾ ਆ। ਪਰ ਜਨਮੇਜਾ ਹੋਰਾਂ ਨੇ ਉਸ ਸਦਮੇ ਨੂੰ ਕਿਸ ਢੰਗ ਦੇ ਨਾਲ ਸਹਾਰਿਆ ਅਤੇ ਉਹਨੂੰ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਵੇ ਨਾਲ ਕਿਵੇਂ ਲਿੱਤਾ, ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਵੀ ਮੈਂ ਗੱਲ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਾਂਗਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਸਾਡੇ ਮਾਨਵਤਾ ਨੂੰ ਇੱਕ ਸੁਨੇਹਾ ਦੇਵੇਗੀ। ਜਨਮੇਜਾ ਸਰ, ਤੁਸੀਂ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਦੁੱਖ ਨੂੰ ਕਦੇ ਭੁਲਾ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ ਕਿ ਸਾਡਾ ਜੀਵਨ ਸਾਥੀ ਤੁਰ ਗਿਆ, ਇਹ ਦੁੱਖ ਜਿਹੜਾ ਸ਼ਾਇਦ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਜਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਪਰਿਵਾਰ ਕੋਲ ਹੈ, ਦੁਨੀਆਂ ਦਾ
कोई भी बंदा इस चीज़ नूं नहीं महसूस कर सकता। पर तुसी इस चीज़ नूं इस औखे समय नूं किवें अपने आप नूं कढ़िया, ते मैं गल तां पुछ रहा कि इह सब दे कोल ही आना, चाहे किसी के परिवार के पति ने विछड़ना या सपत्नी ने विछड़ना आ, पर इस चीज़ नूं संभालना किवें है, ये बहुत वड्डी जिंदगी की हकीकत आ, उहदे बारे जरूर साढ़े दर्शकों नूं चलना पड़ेगा। देखो हर बंदे ने इत्थों जाना, ठीक है, जे पति पत्नी आ जां मां बाप है जां की आ, उन्हां ने देर सवेर जाने जाना, और ये नहीं भी कट्ठे जाना जी, वह एक्सीडेंट हो गया कट्ठे चले गए वक्री गल है, पर नॉर्मल लाइफ कट्ठे किसी ने नहीं जाना, तो कट्ठे किसी ने नहीं जाना, यदा मतलब कि कदे ना कदे तो थोड़े अंदर एकलता पैदा होनी है ना, वो चाहे थोड़ी 80 साल की उम्र पैदा हो, चाहे 100 साल की उम्र पैदा हो, किसी भी उम्र पैदा होता होनी है, अगे पिछे तो जाने, ठीक है, चाहे पति ने पहला चल जाना या पत्नी ने पहला चल जाना या थोड़े किसी होर माँ बाप ने या किसी ने चल जाना। सो मतलब ये तो अटल सच्चाई आ, इकट्ठे जाने नालों रूटीन दे विच अगे पिछे जाने, सो इकलता तो झलनी पैनी है, ठीक है, सब एडा भार चलना सौखा नहीं है। पर चक्कर ये आ कि कोई बंदा अगर समय तो पहला चल जाए, अपनी प्राइम एज दे विच चल जाए, तो उहदा दुख जरूर होंदा। मैं इस नूं दो तरह लैंदा, एक तो मैं ये लैंदा कि भी अन्याय मेरे नाल नहीं होया, अन्याय मेरे नाल नहीं होया, अन्याय उस रूह ना होया जिहड़ी रूह ने हाले जीना सी, ठीक है। दूसरी गल ये आ कि भी उहनूं कुदरत ने जीवन का मौका नहीं दिता, पर मैनू तो दिता, सो मतलब ये आ कि जिहड़ी कुदरत है वह किसी नूं जीवन का मौका नहीं दे रही ते किसी नूं जीवन का मौका दे रही, ठीक है, उहनूं नहीं दिता उहदे 100 कारण हो सकते, ठीक है, उहदी अपनी कोई रोंग डिसीजन हो सकता, उहदा कोई सही डिसीजन हो सकता, जां उहनूं कह लो कि भी उहदी जो जिदा मर्जी तुसीं उहनूं लै लो भी, चाहे वह कुदरत ने उहनूं उहदी नहीं सी लिखी हुई जां मतलब वह मनुख दीआं सारीआं कयास रही भी इदां नहीं सी होना चाहिदा, इदां नहीं सी होना, जे ऐं हो जांदा जे ऐं हो जांदा, मैं जे नूं विच्चों कढ दिंदा, मैं सारे कुछ नूं एक तरह कढ दिंदा कि जो वापरना सी उह वापर गया, ठीक है, वह किहड़े कारण वापरिया जां क्यों वापरिया वह साडे वस, जे असीं कहिंदे वी ऐं कर लैंदे ऐं कर लैंदे वह नहीं सी कर सकदे, ठीक है, सो वह वापर रही सी घटना वापर गई, पर उस तों बाद पर कुदरत ने सानू दा जीवन का मौका दिता ना, तो जे असी उसनू नहीं जीते जो उस दे नाल जोड़ के ही उहदे विच असी गलतान हो जाने हाँ, उहदे विच असी उहनू अगे नहीं वधदे, उहदे विच अपने गम च सुट लैंदे हाँ, तो कुदरत दी हुकम अधूरी आ। आम तौर पर जिहड़े मनुखां दी गल करिए इंसानी जामे की गल करिए दुख वेले गिरदा तां है, नहीं इस गल च कोई शक नहीं जी, ये नहीं कि उहदा दुख नहीं है, या ये नहीं कि उसकी कोई इमोशनल या भावनात्मक वैल्यू नहीं है, जनू आप जो नकारते हैं उन्होंने नकार नहीं सकते। मैं उस तो अगे की गल कर उस सारे कुछ होने के बावजूद जी कुदरत है वह सानू एक मौका दे रही, वो मैं एक मौका दे रही है कि भी तू जीव, जे मैं जीना है तो फिर मैं भरपूरता दे नाल क्यों ना जीवा, है ना, फिर मैं झूठता दे नाल क्यों जीवा, ठीक है, सो उहदे लई तुसीं इह कर सकदे हो कि तुसीं अपने साथी लई जां अपने संगी साथी लई अपने मित्र प्यारे लई जां अपने माँ बाप लई जां किसी लई कोई इहो जिहा काम करो कि जिहड़ा उहदी याद भी ताज़ा रखे, तो जिहड़ा समाज दे विच जिहड़े असीं कार्ज करदे हां वह कार्ज जिहड़े आ उहनां दी उह प्रोड़ता भी होवे जां उहनां कार्जां नूं अगे वधाया भी जा सके, जिवें हुण मैं नेचर दे नाल जुड़िया होया जां मैं आयुर्वेद दे नाल जुड़िया होया जां मैं इन्हां चीज़ां दे नाल देसी चीज़ां दे नाल जुड़िया होया, तो मैं यही सोचा कि भी उहदी याद नूं भी अपने मन च रखना ते उहनूं सार्थक उपराला भी देना, ते उह सार्थक उपराले दे विच ही मेरे अंदरों ये निकली कि आओ एक उहदी याद दे विच हर्बल गार्डन बनाइए जां एक म्यूजियम बनाइए, सो उस राह ते मैं तुर पिया ते उहदे नाल मैनूं हौसला मिला। प्यारे दर्शकों देखो हम आप गल करिए जनमेजा सिंह ने अपन बहुत वधिया गल की भी जिंदगी जीनी पैनी है पॉजिटिव वे ना जीनी पैनी है, तो जनमेजा भाई उन्होंने जैविक खेती बारे भी गल्लां कीतियां ने, सो उहदे बारे विचार करदे कि भाई जी उन्होंने ऐ किया कि हुण मैं जे याद ताज़ा रखण दी गल करिए
क्योंकि जिंदगी इंसान कदे किसी भुलता नहीं, खास करके वह बंदा जिन्हें जिंदगी का वह समा बिताया जिहड़ा जवानी तो लैके इस पैरे तक तुरिया फिरिया। बहुत दुख सुख असी अपने जीवन साथी नाल वो डिस्कस कर लैंदे आ जिहड़े शायद असी किसी होर नाल नहीं करते। सो जगविंदर सिंह होरां ने किहड़ा उपराला वरत्या जैविक खेती वा उहदे बारे भी आपां गल्लां करदे। जो साहब तुसीं तुहाडे कोल जिहड़ा 2-2.5 एकड़ का फार्म तुहाडी जिहड़ी आपां तुसीं उत्ते हाले खेती नहीं कीती कई सालों तो, ते हुण विचार आया भी जैविक खेती का, उहदे बारे तुसीं कुछ साडे नाल गल्लां करदे। मेरे को जमीन 1980 के लिए हुई थी, 2.25 एकड़ हैगी है। तो जैविक खेती की गल जो मैं कर रहा, मैं हर्बल गार्डन की गल कर रहा जी जी। तो हर्बल गार्डन के जाके वह रुख जिन्हों का मनुखता को फायदा हो सकता, तो वह असी आइडेंटिफाई कर रहे हैं। हूँ उस काम साडा चालू है, तो वह असी 2 एकड़ योजा एक गार्डन बनावे जिहड़ा कि कला यही नहीं कि वो तो कोई बेनीफिट होएगा समाज में, जां दवाइयां जां मतलब बीमारियां लई जां कह लो कि मन भी खुशी लई होएगा, तो जिहड़ा बंदा आएगा वह मन भी खुशी होएगा, वो नॉलेज भी वाधा होएगा। बच्चे आउणगे, बच्चे देखणगे, उन्होंने रुख ही नहीं देखे होंगे, बहुत सारे रुखों के बारे सुनिया होना वो देखे नहीं होंगे। कोशिश साड़ी होएगी कि 250 साढ़े को दरख्त है प्लस कुछ 150-200 शराब लग सकते हैं, वो असी जिहड़े आ वो लावांगे, वो लावांगे और उन्होंने उत्ते बकायदा सारी वो जानकारी लिखांगे कि ये किहड़ा दरख्त है, इहदे की इहदे बेनीफिट है। ये मेरी किताब भी आ गुणकारी पद जिहड़े मैं कई साल पहले लिखी थी, तो वह किताब तो भी बहुत अच्छा रिस्पोंस है। सो मतलब असी जिहड़ियां गल्लां करदे सी उन्हां नूं असी एक प्रैक्टिकल रूप देण लगे, और वह किन्ना क देर हुंदा इहदे बारे मैं कोई वो नहीं वादा नहीं करदा, मतलब हो सकदा कितने तक जाए या कि देर सीखिए वो आ, पर जी जमीन है वो असी इस काम डेडिकेट कर चुकी है। 1980 तो खाली पी सी और बड़ी उपजाऊ जमीन है, तो वो पूरी नैचुरल है, तो असी जोड़ा है साड़ी कोशिश है कि असी जो नाते जाद जिमें भी मतलब हाले नामकरण किया नहीं कोई, तो वो असी करा कम जो शुरू हो गया, जिमें टोए पटने शुरू हो गए आ, पानी का इंतजाम हो गया है, तो वो इस तरह का सारा है लेकिन उन्होंने उस पेस से करना जिड़ी पेस से अपनी जिंदगी दे विच मतलब बिना टेंशन तो असी काम कर सकते। असल सोशल मीडिया तुसी जुड़े हुए हो, कई लखा लोग थोड़े नाल संबंध रखते हैं, कोई दुख सुख दी गल्लां भी करते, कई संस्थावां भी जुड़िया ने, जो तुसी ये स्नेहा दिता दुनिया ने भी भाई मैं उपराला करन जा रहा हाँ, ये लोग भलाई की है, लोग जानकारी ले रही है, कोई बंदा अपने पल्लों दवानी नहीं छड्डण नूं तैयार, ते मैं तकरीबन 5-6 करोड़ की जमीन है जिहड़ी के इस काम लई ला सकदे आ, जिहड़ी के मैं कहा पैसा की करना जे फर्ज कर मैं वेच भी लऊंगा ते पैसे नूं की करूंगा, की पैसे नूं सुख देना नहीं देना। सो जे लेकिन जिहड़ा उत्थे मैं जाऊँगा उत्थे रुखां दे विच मैं जाऊँगा जो साढ़े दोस्त मित्र जाएंगे जा होर जाएंगे जिड़ी उन्होंने मन की शांति मिलनी है, वह 5-6 करोड़ की 50 करोड़ भी वह मुकाबला नहीं कर सकता है, वह कोई मुल नहीं है। तो मतलब यह है कि जिड़ी मनुख के मन की शांति आ जे मनुख के मन के एक ठहराव आना वो मेरे हिसाब न रुपया कोई मुल नहीं है, वह कोई मुल नहीं हो सकता। सो मेरे मन से तो नाले रुझेवा थोड़ा हो जूगा, तो नाले इन चीज़ों उत्ते हो जूगा, तो मेरा जो टारगेट है वो है कि ज़्यादा जोड़े बच्चे ने स्कूलों के या होर है वो सारे उत्ते आना जानकारी वाधा हो और अपनी सेहत पक्षों या होरना पक्षों जोड़े आ साडे जो ट्रडिशनल मेडिसन है या ट्रडिशनल साड़ी जी सोच है या खोज है वो जुड़न, और मैं उत्थे कोई वो फीस नहीं रखनी, तो वो सारे पर बहुत सारे दोस्त मित्र संस्थावान जड़िया ने वो फ्री ऑफ कॉस्ट मेरे नाल जो जुड़ने तैयार ने, जो थोड़े बहुत लग भी जाएंगे कोई गल नहीं, नो कोई समस्या नहीं हैगी, कोई गल नहीं तो करना आप। मेरे ख्याल च कुदरत जिमें मैं पहला थानू कहा कि कुदरत ने हमेशा मेरी मदद की है, तो वो ही मैं जोड़ा एक म्यूजियम का कॉन्सेप्ट लिया रहा। वो सर इन चीज़ा थोड़े दिमाग आदि कभी नाटक बारे गल करिए, फोटोग्राफी गल करिए, बूटिया की गल करिए, खेतों की गल करिए, आर्टिकल की गल करिए, नावल की गल करिए, मैं क्या 100 तो वह चीज़ों बारे मैं गिना सकता, रात को नींद सुकून तो आँगी
ਨੀਂਦ ਆਉਂਦੀ ਕਰਕੇ ਖਿਆਲ ਆਉਂਦੇ ਨੀਂਦ ਦਾ ਤਾਂ ਕੋਈ ਰੌਲਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਸਕੂਨ ਦਿੰਦੀਆਂ ਨੇ ਇਹ ਮੈਨੂੰ ਸ਼ਾਂਤੀ ਦਿੰਦੀਆਂ ਨੇ ਮੇਰੇ ਅੰਦਰ ਸਹਿਜ ਭਰਦੀਆਂ ਨੇ ਔਰ ਨੀਂਦ ਲਈ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਜੇ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਫਿਕਰ ਹੋਵੇ ਕਿ ਮੈਂ ਆਹ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਹੈ ਤਾਂ ਮੈਂ ਇੰਨੇ ਪੈਸੇ ਕਮਾਉਣੇ ਸੀ ਨਹੀਂ ਕਮਾ ਹੋਏ ਫਿਰ ਨਹੀਂ ਨੀਂਦ ਆਉਂਦੀ ਜਾਂ ਹੋਵੇ ਫਲਾਨੀ ਥਾਂ ਤੋਂ ਮੈਨੂੰ ਸਨਮਾਨ ਮਿਲਣਾ ਸੀ ਉਹ ਮਿਲਿਆ ਨਹੀਂ ਜੇ ਮੈਂ ਉਹਦਾ ਜਗਾੜ ਸੋਚ ਰਿਹਾ ਹੋਵਾਂ ਤਾਂ ਫਿਰ ਨਹੀਂ ਨੀਂਦ ਆਉਂਦੀ ਜੇ ਮੈਂ ਇਹ ਸੋਚਦਾ ਹਾਂ ਮੇਰਾ ਆਰਟੀਕਲ ਹੈ ਅਖਬਾਰ ਨੇ ਛਾਪਿਆ ਕਿ ਨਹੀਂ ਛਾਪਿਆ ਤਾਂ ਫਿਰ ਨਹੀਂ ਨੀਂਦ ਆਉਂਦੀ ਜਦੋਂ ਇਹ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਆਪੇ ਹੀ ਹੋ ਰਿਹਾ ਜਦੋਂ ਉਹਦੀ ਇੱਛਾ ਹੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤਾਂ ਇਹ ਹੈ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਜੇ ਕੁਛ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਉਹ ਕਰਕੇ ਕੁਛ ਕਿਸੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਹੋਰ ਨੂੰ ਸ਼ਾਂਤੀ ਮਿਲ ਰਹੀ ਹੈ ਅਤੇ ਨੀਂਦ ਦਾ ਕੋਈ ਮਸਲਾ ਹੀ ਨੀਗਾ ਨੀਂਦ ਤਾਂ ਮੰਤਰਾ ਮੈਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਹੁਣ ਕਹੋ ਮੈਂ 2 ਮਿੰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੌ ਜਾਂਦਾ ਕੋਈ ਨੀਂਦ ਦਾ ਕੋਈ ਨੀਂਦ ਮੇਰੇ ਲਈ ਕੋਈ ਮਸਲਾ ਨਹੀਂ ਸੋ ਪਿਆਰੇ ਦਰਸ਼ਕੋ ਜਿਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਮਨ ਦੀ ਕੁਰਬਲਤਾ ਨਾ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਹੱਥ ਦੇ ਕੰਟਰੋਲ 'ਚ ਆ ਸੋ ਮੈਂ ਜਿਵੇਂ ਇੰਟਰਵਿਊ ਦੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਕਿਹਾ ਸੀ ਵੀ ਆਪਾਂ ਇੰਟਰਵਿਊ ਦੇ ਅੰਤ ਵਿੱਚ ਜਾਂ ਵਿਚਾਲੇ ਕਿਤੇ ਸੋਚਾਂਗੇ ਭਾਈ ਜੇ ਜੋਹਰ ਸਾਹਿਬ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਜੇ 5% ਤੋਂ 10% ਵੀ ਪੱਲੇ ਪਾ ਲਈਆਂ ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਦੁੱਖ ਸੁੱਖ ਨੂੰ ਐਂ ਹਟਾਵਾਂਗੇ ਜਿਵੇਂ ਕਦੇ ਪੱਤਝੜ ਆ ਗਈ ਜਾਂ ਕਦੇ ਸਿਆਲ ਦੀ ਰੁੱਤ ਆ ਗਈ ਜਾਂ ਕਿਤੇ ਗਰਮੀ ਆ ਗਈ ਮੈਨੂੰ ਐਂ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਆਪਾਂ ਹਾਸੇ ਖੇਡੇ ਨਾਲ ਹੀ ਠੇਡੇ ਮਾਰਦੇ ਤੁਰਦੇ ਰਹਾਂਗੇ ਜਿਵੇਂ ਕਦੇ ਜਵਾਕ ਭੱਜਿਆ ਜਾਂਦਾ ਰਾਹ 'ਚ ਰੋੜੇ ਨਾਲ ਖੇਡਦਾ ਤੁਰਿਆ ਜਾਂਦਾ ਐਂ ਤੁਰਾਂਗੇ ਸੋ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਜਨਮੇਜਾ ਸਿੰਘ ਜੋਹਰ ਨੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਐਂ ਹੀ ਖੇਡੀ ਹੈ ਪਰਮਾਤਮਾ ਕਰੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਜਿੰਦੀ ਵੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਰਹਿੰਦੀ ਆ ਉਨੀ ਦਰਿਆ ਤੱਕ ਮੈਨੂੰ ਪੂਰੀ ਉਮੀਦ ਆ ਕਿ ਜੋਹਰ ਸਾਹਿਬ ਐਂ ਹੀ ਖੇਡਦੇ ਰਹਿਣਗੇ ਜੋਹਰ ਸਾਹਿਬ ਕਦੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਸੇ ਪ੍ਰਤੀ ਗੁੱਸਾ ਆਉਂਦਾ ਆ ਕਿ ਉਹ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਖੜਿਆ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਸੁਣੀ ਜਾਂ ਮੈਂ ਉਸ ਬੰਦੇ ਦੇ ਪ੍ਰਤੀ ਮੈਨੂੰ ਵਿਆਕੁਲਤਾ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਦੇ ਨੇੜੇ ਤੇੜੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਖੜਦਾ ਇਹ ਆਮ ਤੌਰ 'ਤੇ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕਹਿ ਚੁੱਕਾ ਸ਼ੁਰੂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਕੋਮਨ ਮੈਨ ਟੋਕ ਆ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਹ ਤੋਂ ਅੱਡ ਰੱਖਿਆ ਪਰ ਫਿਰ ਵੀ ਹਰੇਕ ਇਨਸਾਨ ਨੂੰ ਰਾਤ ਨੂੰ ਦਿਮਾਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੌਣ ਲੱਗੇ ਐਂ ਆਉਂਦਾ ਭਾਈ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਫਲਾਣੇ ਬੰਦੇ ਨੇ ਐਂ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ ਮੈਨੂੰ ਉਹਦੇ ਪ੍ਰਤੀ ਗੁੱਸਾ ਬਹੁਤ ਆ ਕਹਿ ਸਕਦਾ ਨਹੀਂ ਪਰ ਮਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਕੁੜਦਾ ਬਹੁਤ ਆ ਨਹੀਂ ਮੈਨੂੰ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਲੱਗਦਾ ਹੁੰਦਾ ਜੇ ਕਿਸੇ ਬੰਦੇ ਨੇ ਕੋਈ ਮੇਰਾ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਲੱਗਦਾ ਹੁੰਦਾ ਵੀ ਉਹਦੀ ਕੋਈ ਮਜਬੂਰੀ ਹੋਊਗੀ ਉਹ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਫਸਿਆ ਹੋਊਗਾ ਉਹਨੇ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਨੋਰਮਲੀ ਹਰ ਬੰਦਾ ਦੂਜੇ ਬੰਦੇ ਦੀ ਮਦਦ ਕਰਨ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਹੁੰਦਾ ਅਤੇ ਲੇਕਿਨ ਜੇ ਕੋਈ ਤੁਹਾਡਾ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਿਹਾ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਉਹਦੀ ਥਾਂ 'ਤੇ ਖੜ ਕੇ ਦੇਖੋ ਹਾਂ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਉਹਦੀ ਥਾਂ 'ਤੇ ਖੜ ਕੇ ਦੇਖੋ ਵੀ ਉਹਨੇ ਤੁਹਾਡਾ ਕੰਮ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਸੋ ਮੈਨੂੰ ਕਦੇ ਕਿਸੇ 'ਤੇ ਗੁੱਸਾ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਇਸ ਗੱਲ 'ਤੇ ਅਤੇ ਮੈਨੂੰ ਗੁੱਸਾ ਇਸ ਗੱਲ 'ਤੇ ਆਉਂਦਾ ਕਈ ਵਾਰੀ ਬੰਦਾ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨਾਲ ਆਪ ਹੀ ਨਹੀਂ ਖੜਦਾ ਵੀ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨਾਲ ਆਪ ਹੀ ਨਹੀਂ ਖੜਾ ਹੁੰਦਾ ਉਹਨੂੰ ਜੋ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੁੰਦਾ ਉਹ ਉਹਦੇ ਲਈ ਆਪਣੇ ਲਈ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਉਹ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨੂੰ ਗਿਆਨ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਸੋ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਗਿਆਨ ਨੂੰ ਇਗਨੋਰ ਕਰਦੇ ਆ ਉਹ ਬੰਦਿਆਂ ਦੇ ਮੈਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹਾ ਕਈ ਵਾਰੀ ਆਉਂਦਾ ਵੀ ਗਿਆਨ ਨੂੰ ਇਗਨੋਰ ਕਰ ਰਿਹਾ ਫਿਰ ਮੈਂ ਸੋਚਦਾ ਹੁੰਦਾ ਵੀ ਸ਼ਾਇਦ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ਕਤੀ ਹੀ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੀ ਗਿਆਨ ਨੂੰ ਜਾਣਨ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਬੇਸਿਕਲੀ ਕਿਸੇ ਬੰਦੇ ਉੱਤੇ ਗੁੱਸਾ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਤਰਸ ਵੀ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਮੈਨੂੰ ਮਤਲਬ ਐਂ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਇਹਦੇ ਵਿਚਾਰੇ ਕੋਲ ਨਾ ਇਹਦੇ ਹੱਥ ਵੱਸ ਹੀ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਵੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਸਮੇਂ ਨਾਲ ਇਹ ਆਪੇ ਹੀ ਕੀ ਹੋ ਜੂਗਾ ਵੀ ਜੇ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਮੇਰਾ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਮੇਰੀ ਐਕਸਪੈਕਟੇਸ਼ਨ ਹੀ ਹੈਗੀ ਜਦੋਂ ਮੇਰੀ ਇਹ ਇੱਛਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ ਕਿ ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਕੋਲੋਂ ਕੁਛ ਲੈਣਾ ਅਤੇ ਉਹ ਨਹੀਂ ਅਤੇ ਜੋ ਮੈਨੂੰ ਮਿਲਣਾ ਉਹਨੂੰ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਰੋਕ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਇਹ ਗੱਲ ਪੱਕੀ ਆ ਸੋ ਦਰਸ਼ਕੋ ਦੇਖੋ ਅਸੀਂ ਬੈਠੇ ਵੀ ਨੇਚਰ ਦੇ ਦੁਆਲੇ ਹੀ ਬੈਠੇ ਹਾਂ ਚੌਲ ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ ਗੱਲਾਂ ਕਰ ਰਹੇ ਮੈਨੂੰ ਉਮੀਦ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਆਨੰਦ ਮਾਣਦੇ ਹੋਵੋਗੇ ਮਗਰ ਸਾਡੇ ਖੂਹ ਹੈ ਸ਼ਹਿਰ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਤਾਂ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਲੁਪਤ ਹੀ ਹੋ ਗਈਆਂ ਪਰ ਅੱਜ ਸਾਨੂੰ ਆਉਣ ਦਾ ਸੁਭਾਗ ਵੀ ਜੋਹਰ ਸਾਹਿਬ ਕਰਕੇ ਮਿਲਿਆ ਆ ਜਿੱਥੇ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਰੂਬਰੂ ਹੋ ਰਹੇ ਗੱਲਾਂ ਬਾਤਾਂ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਸੋ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਨੇਚਰ ਦੇ ਨੇੜੇ ਰਹਿੰਦਾ ਆ ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਨੇੜੇ ਰਹਿੰਦਾ ਇਸ ਗੱਲ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਪਰੇ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਇਹ ਗੱਲ ਮੈਂ ਬਿਲਕੁਲ 101% ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਸੋ ਜੋਹਰ ਸਾਹਿਬ ਤੁਸੀਂ ਇੰਨੀ ਉਮਰ ਆਪਣੇ ਸਾਥੀ ਨਾਲ ਰਹੇ ਮੈਂ ਮਾਫ਼ ਕਰਨਾ ਫਿਰ ਤੋਂ ਤੁਹਾਡੀ ਦੁੱਖੀ ਨਾਲ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਿਹਾ ਪਰ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਸੋ ਅਗਰ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੁੱਖ ਸੁੱਖ ਤਾਂ ਹਰੇਕ ਇਨਸਾਨ ਨਾਲ ਆਉਂਦੇ ਆ ਖੱਟੀਆਂ ਮਿੱਠੀਆਂ ਯਾਦਾਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਨੇ ਕੋਈ ਐਸੀ ਯਾਦ ਜਿਹੜੀ ਉਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣ ਕੇ ਤੁਹਾਡੇ ਬੁੱਲਾਂ 'ਚ ਮੁਸਕਰਾਹਟ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਵੀ ਨਹੀਂ ਯਾਰ ਮੇਰਾ ਸਾਥੀ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਖੜਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀਗਾ ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਹੁਣ ਤੱਕ ਕਦੇ ਯਾਦ ਆ ਜਿਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਸੁੱਖ ਦਾ ਅਹਿਸਾਸ ਨਹੀਂ ਦੇਖੋ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਤਾਂ ਇਹ ਆ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਸਾਥੀ ਆ ਉਹਦਾ ਨਾਲ ਖੜਨਾ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਨਹੀਂ ਉਹਦਾ ਤੁਹਾਡੇ ਕੰਮਾਂ 'ਚ ਟੁਕ ਟਕੇ ਹੀ ਨਾ ਕਰਨਾ ਉਹ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਗੱਲ
जो मैं करता रहा मैनू कदे उन्होंने ये नहीं कहा क्यों कर भी साड़ी लोड़ है उन्होंने अपनी लोड़ां नू मार के मैनू जो मैं करना चाहता सीगा वो मैनू कर दिता जीउण दी आजादी हाँ मैनू जीउण दी आजादी सी ते मैं भी जीउण दी आजादी दित्ती आ मैं भी ये नहीं कहा भी जे तेरे जो तेरे दिल च आउंदा तू कर ला क्यों जी ते जो मेरे दिल च आउंदा मैं कर लैंदा सो उहदे उत्ते साडा कदे कोई तकरार नहीं सीगा चाहे कि असीं लाइक करिए या नहीं करिए क्योंकि वो लाइक करना या ना लाइक करना एक टैंपरेरी जिहा फेज हुंदा एक टैंपरेरी जिहा फेज हुंदा उस तों बाद हो जांदा पर ओवरऑल जिहड़ा हैगा आ बई शी वाज प्राउड क्योंकि उन्हें जो एक इंटरव्यू दे विच उन्होंने लिखा बोलिया सीगा दूरदर्शन ते एक इंटरव्यू दित्ती सी उहदे विच उन्होंने उहदे भी व्यू लै लए ते मैं डरदा सी मैं कहिआ नहीं मेरे हुण कल रहदे नहीं आ पर उन्हें जिहड़ा हैगा उन्हें उहदे विच भी बहुत पॉजिटिवली मेरे बारे बोलिया ते इस करके मैं समझदा कि भी कोई एड्डी गल नहीं गी कोई एड्डी मतलब गल नहीं सी भी जिहदे विच कि असीं एक दूजे लई जिहड़ा हैगा कोई नफरत जां को हो जाए रूटीन सी ठीक है बाकी लाइफ दीआं रूटीन गल्लां हुंदीआं नहीं वो करनिया ही पैनिया ने कई लाइकिंग डिसलाइकिंग होंगे ने जिड़िया आपस के जरूरी हूँ भी वो हर चीज़ जी मैंने पसंद हो मेरी हर चीज़ जी वो भी पसंद हो भी लाइफ की एक इंजॉयमेंट है जो कह लो कि लाइफ का एक रंग है। सो मेरे दोस्तों से देख रहे हो कि बड़े सहजता के नाल जॉल साहब ने कहा कि हसबेंड एंड वाइफ में एक दूजे को जीने की आजादी देनी चाहिए है हाँ एक दूजे पर विश्वास भी बहुत जरूरी है सो यदि एक बहुत वधिया एग्जाम्पल जॉल साहब ने दी है मैंने लगता शायद आप 10% लोग भी इस चीज़ को अपनी जिंदगी दे विच अपना दिए मैं लगता आप जिंदगी दे विच बहुत बहुत कामयाब रहोंगे सो आप एक मुलाकात फिर तो करांगे हाले भी बहुत सारिया गल्लां करनियां ने जनमेजा सिंह जॉल एक इनसाइक्लोपीडिया आ जिन्हों जानना हर बंदा चाहता है सो ये वाकई बहुत बड़े ने फरूलने पैने ने सो ये जिम्मेवारी आप सारे लवेंगे तो जब भी मौका मिले जॉल साहब का दरवाजा खड़कावे तो उस आलने चो जो आप बहुत सारिया चीज़ा मिलती हैं आप जरूर लवेंगे जॉल साहब का बहुत बहुत धन्यवाद धन्यवाद थैंक यू सर धन्यवाद थैंक यू।